तो गाइस मेरे पास है एक बॉक्स। तो गाइस इस बॉक्स को ओपन करते देखते हैं इसके अंदर क्या है। तो गाइस तो गाइस ये है वायरलेस माइक। अब देख सकते हैं गाइस, इसको ओपन करके आपको कनेक्ट करके दिखाते हैं। अभी तो मोबाइल से रिकॉर्डिंग कर रहे हैं वॉइस को, अभी देखते हैं इससे रिकॉर्डिंग करके कि कितना अच्छा वॉइस आता है मोबाइल में। तो माइक, तो गाइस इसको कनेक्ट करते हैं और आपको वॉइस आवाज सुनाते हैं। तो गाइस अब देख सकते हैं ये कनेक्ट हो गया, आवाज भी आ रहा है। तो इसका दूरी टेस्ट करते हैं गाइस, कितना दूर तक ये आवाज कैच कर सकता है। तो गाइस चलते हैं हम। तो गाइस कुछ इतना दूर आ गए हैं, यहाँ से भी वॉइस मेरा कंटिन्यू आता होगा मोबाइल। तो गाइस ऐसे ही मेरे वीडियो में कंटिन्यू बने रहे। संजय का एक्सपेरिमेंट को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करो। गाइस मिलते हैं।